हेलो गाइस, स्वागत है मेरे चैनल विजय ऑटोमोबाइल में। तो आज लेके आए हूँ आप लोगों के लिए फिर से एक डिस्कवर 150 का वीडियो जो कि फुल रिस्टोर होने वाली है। और ये बाइक, इंटरेस्टिंग बात ये है इसकी कि ये बाइक रांची से करीब करीब 50-60 किलोमीटर दूर पतरातू से आई हुई है हमारे पास रिस्टोर होने के लिए, क्योंकि भैया को किसी उनके फ्रेंड ने रेफरेंस दिया था जो कि रांची के रहने वाले हैं कि यहाँ पे अच्छा काम होता है, इसलिए भैया यहाँ पे लाए रेस्टोरेशन के लिए उतने दूर से। तो आपको सबसे पहले दिखा दे इसमें ये क्या क्या काम किया हुआ है पहले से। तो भैया ने जहाँ जहाँ इस बाइक का काम कराया, बाकी लोकल गैरेज में काम हुआ है इसलिए क्योंकि इसमें पिस्टन विस्टन सब बोर किया हुआ है। 2 बार पिस्टन बोर हो चुका है और इंजन का काफी पूरा बैंड बजा हुआ है। जैसे आपको पास से दिखा दे एक बार, तो देख सकते हो पूरा इंजन ऑयल लीकेज हो रहा है हर जगह से। यहाँ हेड से लीकेज है, फिर नीचे साइलेंसर तरफ देखो, इधर भी सारा लीकेज है। लगता है इंजन ऐसी सीज हो गया, लीक करते ही करते इंजन ऑयल जो इतना लीक होते होते इंजन सीज कर गया। फिर उसके बाद इधर साइड से भी देखो तो इधर भी बहुत सारा इंजन ऑयल लीकेज है और हर जगह गाड़ी में पूरा मोबिल ही मोबिल भरा हुआ है। और किक रबर तक का हाल देख सकते हो, किक रबर भी पूरा खत्म हो चुका है, यानी कि इसमें किक काफी यूज होता होगा, सेल्फ के बिना चली हुई गाड़ी काफी। और इंजन में कंप्रेसर बिल्कुल जीरो है, कंप्रेसर कुछ है ही नहीं। तो सर बाकी फिर आपको आगे से दिखा दें, इंजन तो खोलेंगे फिर आपको दिखाएंगे। फिर आगे से आपको दिखा दे कि इसका हेडलाइट ग्लास फूटा हुआ है, फ्रंट मडगार्ड भी नहीं है, फॉर्क भी बेंड है, आगे का सॉकर पीछे का सॉकर सब खत्म है। चेन स्पॉकेट तो आई होप कि सही होगा क्योंकि एडजस्टिंग काफी बचा हुआ है। और बैटरी उटी का क्या कंडीशन है वो सब तो जैसे जैसे बाइक डिसमेंटल करेंगे हम खोलते जाएंगे, उसके बाद फिर से आपको दिखाते हैं। और इंडिकेटर सब मिसिंग है, स्पीडोमीटर भी डेड हो चुका है, काम नहीं करता। पीछे का भी इंडिकेटर का हालत देख सकते हो, ये भी बिल्कुल खराब है। फिर रियर ब्रेक शू, कपलिंग रबर, सारा चीज चेक होगा क्योंकि ये रेस्टोरेशन में आई हुई है बाइक। तो इसका आगे का ब्रेक भी देख सकते हो, ब्रेक भी बिल्कुल खत्म है। एक इंडिकेटर यहाँ का मिसिंग है। तो इस बाइक का काफी शानदार रेस्टोरेशन होने वाला है और हमारे मिस्त्री जी भी आ गए हैं। अब बाइक को यही जल्दी जल्दी पूरा डिसमेंटल करेंगे। बने रहे वीडियो में, और अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों, और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के पास। और बताएं कि मतलब आज के रेट में नया बाइक लेने से अच्छा है कि आप पुराने बाइक को रिस्टोर करा लो, क्योंकि इसमें जो पावर है BS6 में नहीं है और मैनुअल होता है। और कितना भी और नए बाइक जितने भी है वो सब तो इलेक्ट्रॉनिक्स आ रहे हैं अब। तो बाइक का हाल जैसा कि आप देख सकते हो, बाइक काफ़ी दिन से रखी हुई है ऐसा लग रहा है, क्योंकि हर जगह डस्ट जमा हुआ है। और यहाँ पे भी देख सकते हो हेड कवर में भी काफ़ी इंजन ऑयल जमा हुआ है। इस इंजन ऑयल जमे रहने से एक चीज़ और आपके बाइक में प्रॉब्लम आता है कि ओवर हीटिंग का काफ़ी इशू आता है। फिर जिस भी मैकेनिक भाई ने काम किया है तो ये सब काफ़ी गलत काम हो जाता है, क्योंकि इससे करंट का आपको काफ़ी पावर का कमी फील होगा बाइक में आपको। क्योंकि जैसा देख सकते हो यहाँ पे ST कॉइल का एक बोल्ट भी मिसिंग है जो कि रहना काफ़ी ज़रूरी है। फिर इसे बैटरी बेल्ट ये सब मिसिंग है। फाइनली गाइस हमारा बाइक पूरा डिसमेंटल हो चुका है। इंजन का हाल देखो, अच्छे से हमने इसको साफ ऑफ करके रख लिया है। और ये सब क्रैंक का बेरिंग वेरिंग ये सब भी हमने चेंज करा दिया, क्योंकि इससे भी साउंड काफ़ी आने लगता है। अभी क्लच कवर ये सब का कुछ पार्ट्स का सफाई होना बचा हुआ है। तो ये सब क्लच प्लेट का हाल देख सकते हो, क्लच प्लेट पूरा बिल्कुल खराब ही हो चुका है। प्रेशर प्लेट भी पूरा घिस चुका है। और हब व्हील जितना इसका ये सब कितना पतला हो चुका है, इसका मोटाई अच्छा खासा रहता है, काफ़ी पतला हो चुका है। बाकी फिर अब कार्बोरेटर का हालत देख लो, कार्बोरेटर में पूरा एकदम मोबिल घुस चुका है अंदर तक। तो कार्बोरेटर का भी अच्छे से क्लीनिंग होने वाला है। ये कार्बोरेटर क्लीनिंग करेंगे तभी बाइक अच्छा चलेगी। उसके बाद ये सब इतना इसका छोटा छोटा पार्ट है, ये सब हो गया। फिर ऑयल स्ट्रेनर, ये ऑयल ड्रेन फिल्टर, ये भी काफ़ी ज़रूरी पार्ट होता है हमारे बाइक के लिए। और ये मैग्नेटिक रहता है क्योंकि यहाँ पे ये मैग्नेट में देख सकते हो सारा गंदगी यहाँ पे चिपक गया है। बाकी फिर इधर देख सकते हो इसमें हमने सारा ओरिजिनल पार्ट्स डाल रहे हैं बजाज का ही। तो सारा ओरिजिनल जेन्युइन स्पेयर पार्ट्स यहाँ पे रखा हुआ है। ये हमारा बजाज का ब्लॉक पिस्टन। और फिर यहाँ तक हम ऑयल लेंस भी चेंज कर दे रहे हैं, क्योंकि इंजन रेस्टोरेशन के बाद आपको हमेशा इंजन ऑयल लेवल चेक करने का ज़रूरत रहता है, तो उसके लिए आपको काफ़ी आराम हो जाएगा। और उसके बाद फिर ये इसका ऑयल पंप देख सकते हो, ऑयल पंप भी चेंज हो रहा है। ऑयल पंप के चलते भी काफ़ी इंजन सीज होने का शिकायत आता है, इसीलिए जब भी हम डिस्कवर में खास करके ऑयल पंप भी न्यू डाल देते हैं। फिर इसका रॉकर, कैम्पशाफ्ट, जितना भी छोटा छोटा इस मेन पार्ट है सारा हम चेंज कर रहे हैं। ऐसा देख सकते हो यहाँ हेड का काम हो रहा है, बल्ब फिटिंग चल रहा है। बाकी हमारा बाइक देख सकते हो यहाँ पे एकदम बिल्कुल खड़ा है और इसका एस्टिमेट भी हमने बना लिया है। तो कस्टमर का ऐसा कुछ कहना है कि
आप फिलहाल इसमें अभी इंजन का काम कर दो, बाकी का एस्टीमेट जो होगा फाइनल बिल इंजन के बाद, उसके बाद फिर हम बाहर का काम करेंगे, जैसे इंडिकेटर, हेडलाइट, ये सब जो चेंज करना था उस सब के बारे में। तो फाइनली हमारा मैग्नेट वग्नेट क्रैंक चेम्बर फिटिंग हो चुका है, असेंबल हो चुका है। और ये क्रैंक का कनेक्टिंग पिन बेरिंग चेक करो गाइज, और आप ब्लॉक पिस्टन का डॉल पिन ये सब निकाल रहे हैं। और ये हमारा न्यू ब्लॉक पिस्टन देख सकते हो कैसा है, बिल्कुल चमचमा। और ये 4 बल्ब का ये देख सकते हो, इसमें कटिंग भी दिया हुआ है। तो फाइनली हमारा इंजन देख सकते हो माउंट हो चुका है वापस से गाड़ी के ऊपर में। और इसका भी मैग्नेट का भी काम होना बचा हुआ है, सेल्फ रोलर ये सब का। बाकी फिटिंग देख लो, यहाँ का बोल्ट मिसिंग था, ये सब लगा दिया हमने। और अब इसका बस साफ सफाई बच रहा है। और उसके बाद बाइक जैसे ही स्टार्ट होती है उसके बाद आपको हम दिखाते हैं वीडियो में कि इसका इंजन का साउंड कैसा आता है, तो बने रहे वीडियो में। फाइनली गाइज हमारी बाइक डिस्कवर रिस्टोर हो चुकी है, पर अफसोस इस बात का रह गया कि कस्टमर का थोड़ा सा लो बजट के होने के कारण अभी से बस हमने इंजन का काम किया है। बाकी बाहर बॉडी में जो इतना भी जो काम था वो सब पेंडिंग रह गया। कस्टमर का कहना है कि वो सब धीरे धीरे करा लेंगे। उनका भी कहना सही है, क्योंकि बाइक का इंजन जब तक सही नहीं रहेगा तब तो बाहर बॉडी अच्छा करके भी क्या कर लेंगे। तो बाइक का इंजन को एकदम परफेक्ट कंडीशन में बना दिया गया, रिस्टोर हो चुका है। तो बाइक का आपको आवाज सुनाते हैं। बिल्कुल नया जैसा बाइक का साउंड हो चुका है, जैसा आवाज आप सुन रहे हो। और बाकी जितना बाहर का काम है वो सब पेंडिंग रह गया। और इसमें जितना भी जो जरूरी था, जैसे एस्केलेटर केबल, क्लच केबल, ये सब हमने रिप्लेस कर दिया, क्योंकि वो सब तो काफी जरूरी पार्ट है बाइक का। तो कैसा लगा? अगर आपको भी बाइक रिस्टोर कराना है, किसी भी बाइक हो, ये डिस्कवर हो, पल्सर हो, प्लेटिना हो, या फिर हीरो होंडा हो, RX 100 हो, 2 स्ट्रोक हो, 4 स्ट्रोक हो, कोई भी बाइक रिस्टोर कराना हो तो आप हमारे शॉप पर विजिट कर सकते हो। शॉप का एड्रेस आपको भी स्क्रीन पर शो कर रहा हो। ये रहा मेरे शॉप का एड्रेस, न्यू अलकापुरी बाईपास रोड, डिबडी, रांची। और ये मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है। तो अगर आपको मुझे व्हाट्सएप करना है तो आप मुझे इस नंबर पर व्हाट्सएप भी कर सकते हो। बाकी ऑल इन वन सर्विस, यानी कि हीरो होंडा, रॉयल एनफील्ड, बजाज, यामाहा, कोई भी कंपनी हो, सारी बाइक का रिस्टोरेशन हमारे पास होता है, सर्विस होता है, स्पेयर पार्ट्स जेन्युइन मिल जाए। तो किसी भी कंपनी का स्पेयर पार्ट्स हो आपको, या फिर सर्विस हो, हमारे पास सर्विस भी, आप स्पेयर पार्ट्स भी आपको जेन्युइन हमारे पास सारा मिल जाएगा। रॉयल एनफील्ड, हीरो, यामाहा, TVS, कोई भी कंपनी का हो। अगर आपको ये बाइक रिस्टोर कराना है तो आप हमारे शॉप पर विजिट कर सकते हो। बाकी रिस्टोरेशन का आज का ये वीडियो कैसा लगा दोस्तों, कमेंट में जरूर बताइएगा। और अगर वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।